सब्सक्राइब करें घर गृहस्थी चैनल को, ये बिल्कुल फ्री है और बेल बटन पर क्लिक करें मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। और दोस्तों, घर गृहस्थी में आज हम फिर से आपके लिए कुछ घरेलू उपाय लेकर आए हैं। अगर आपको ये वीडियो काम का लगेगा दोस्तों, तो आप इसके नीचे का लाइक बटन ज़रूर हिट करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, इस तरह के वीडियो आगे भी देखते रहने के लिए। तो चलिए बात करते हैं हम आज की समस्या के बारे में। आज जिस समस्या के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है गला बैठना। गला बैठना एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। जब कभी हमें बोलने में दिक्कत होती है, हमारे गले से आसानी से आवाज़ नहीं निकलती, तो हम कहते हैं कि गला बैठ गया है। तो गला बैठना तो हम सबके साथ कभी ना कभी ये समस्या होती ही है। इसके कुछ खास कारण होते हैं दोस्तों। पहला, अगर आप कभी लंबे समय तक ऊंची आवाज़ में चिल्लाते हैं, बात करते हैं, ज़ोर ज़ोर से गाना गाते हैं, अगर ऐसा कुछ करते हैं तो हमारा गला बैठ जाता है। दूसरा कारण है टॉन्सिल्स का बढ़ना। जिन लोगों को टॉन्सिल्स की शिकायत होती है, तो टॉन्सिल्स के बढ़ जाने के कारण भी कई बार गला बैठ जाता है और हमें बोलने में दिक्कत होती है। तीसरा बहुत ही कॉमन कारण है दोस्तों, अधिक ठंडी चीज़ों का सेवन। जैसे हम आइसक्रीम वगैरह का सेवन अगर रात के समय कर लें या सर्दी के मौसम में कर लें, तो इससे भी हमारे वोकल कॉर्ड्स को नुकसान पहुंचता है और हमारा गला बैठ जाता है, हमें बोलने में दिक्कत होती है। चौथी चीज़ है दोस्तों, कई बार गर्म खाना खाने के बाद हम एकदम ठंडा पानी पी लेते हैं और ये ठंडे गर्म के प्रभाव से हमें नुकसान पहुंचता है, हमारे वोकल कॉर्ड में स्वेलिंग आ जाती है और हमारा गला बैठ जाता है। और सर्दियों के मौसम में तो सबसे कॉमन कारण है सर्दी या जुकाम के कारण भी हमारा गला बैठ जाता है। इस कॉमन समस्या पर अक्सर हम ध्यान नहीं देते। हम सोचते हैं कि 2-4 दिन में खुद ब खुद ही ठीक हो जाएगा, पर ये काफ़ी तकलीफ देह होता है। तो आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे छोटे छोटे घरेलू उपाय। अगर आप उनको अपनाएंगे तो बहुत ही आराम से आपका ये जो बैठा हुआ गला है वो एकदम सही हो जाएगा। आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं है और दवाइयाँ भी नहीं लेनी पड़ेंगी। तो पहला उपाय है दोस्तों, जो सबसे आसान है, वो है गरारे करना। जी हाँ, गार्गल्स। 1 गिलास पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर उसे आप हल्का गर्म कर लें और इस पानी से आप दिन में 3 से 4 बार गार्गल्स करें। इस प्रक्रिया को रोजाना सुबह शाम करने से आपकी आवाज़ वापस से ठीक हो जाएगी। ध्यान रखिए, जब भी आप गार्गल करते हैं पानी गर्म होना चाहिए। और अगर आपके गले में ज़्यादा तकलीफ है तो आप 3-4 बार से ज़्यादा भी पूरे दिन में कर सकते हैं। इससे किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। दूसरा उपाय है दोस्तों, मुलैठी। मुलैठी या लिकोरिश, ये एक लकड़ी जैसी होती है जो कि आपको बहुत ही आसानी से देसी दवाइयों की दुकान पर या ऑनलाइन भी मिल जाएगी। ऑनलाइन लिंक्स आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। तो मुलैठी को आप छोटा सा टुकड़ा ले लें और मुंह में डालकर चूसते रहें। इससे आपके गले की जो परेशानी है वो दूर हो जाएगी और आपका गला ठीक हो जाएगा। इसके अलावा रोजाना सोने से पहले आधा चम्मच मुलैठी के चूर्ण को मुंह में रखकर आप धीरे धीरे चूसते हुए सो जाएं, या फिर मुलैठी के चूर्ण को पान के पत्ते में डालकर इसका सेवन करें। इससे भी गले में आराम मिलता है। नेक्स्ट है दोस्तों, काली मिर्च। सर्दी जुकाम के कारण अगर आपका गला बैठ गया है तो रोजाना सोने से पहले 3 से 4 काली मिर्च और उतनी ही मात्रा में मिश्री को अगर आप एक साथ चबाएंगे तो इससे भी आपका बैठा हुआ गला खुल जाता है। अगर आपके पास मिश्री नहीं है तो आप बताशे में रखें 3 से 4 काली मिर्च और चबाकर खा जाएं, उससे भी आपका गला खुल जाएगा। अगला उपाय दोस्तों हमको हल्दी से करना है। यदि टॉन्सिल्स के कारण आपका गला बैठ गया है तो 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर गर्म कर लें और सोने से पहले इसे गरम गरम पिएं। इससे आपको टॉन्सिल्स में 1 से 2 दिन में ही आराम मिल जाएगा और आपका बैठा हुआ गला भी खुल जाएगा। अगला आसान उपाय दोस्तों आप कर सकते हैं फिटकरी से। यदि किसी कारणवश आपके गले में सूजन आ गई हो और उस कारण से आपका गला बैठ गया हो तो 1 गिलास पानी लें और उसमें 50 ग्राम फिटकरी को डालकर दिन में 2 से 3 बार गार्गल करें। ऐसा करने से भी गले की खराश दूर हो जाती है और गले को आराम मिलता है। यह प्रक्रिया 2 से 3 दिन तक करने से आपके गले की सूजन भी कम हो जाएगी और आपका बैठा हुआ गला भी ठीक हो जाएगा। अगला उपाय दोस्तों आप कर सकते हैं चूने से। गला बैठने पर सोने से पहले चूने का लेप बनाएं और इसे सोने से पहले अपने गले पर लगाएं और यूं ही लगा छोड़ दें। इससे सुबह तक बैठा हुआ गला आपका ठीक हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये छोटे छोटे उपाय आपकी इस बड़ी समस्या को बहुत ही आसानी से दूर कर देंगे। इन्हें ज़रूर अपनाइए और हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और ऐसे वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें आज ही। तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में इसी चैनल घर गृहस्थी पर।
तब तक के लिए बाय बाय।